हेलो, गुड इवनिंग। वेलकम टू विज़न बॉडी केयर। आज हम आपके लिए लेके आए हैं फिर से एक नई वीडियो। ये आज वीडियो है क्रायोप्रैक्टिक गन की। फ्रेंड्स, मैं आपको बता दूं कि इसके साथ क्या क्या अटैचमेंट्स मिलती है हमें और क्या क्या अटैचमेंट्स इसकी ब्राउन में है और क्या क्या स्टील में है। 5 अटैचमेंट आपको मिलेंगी ब्राउन में। ये देखिए, ये डिफरेंट टाइप की अटैचमेंट्स हैं। आप कोई भी इसे आप अपने अकॉर्डिंग इसमें कोई भी अटैचमेंट यूज़ कर सकते हो। और ये है स्टील की अटैचमेंट, जो ये भी आपको 5 अटैचमेंट्स मिलेंगी साथ में। ये देखिए, डिफरेंट टाइप की ये अटैचमेंट्स हैं। और ये है गन। इसमें ये 2 फैन लगे हुए हैं। जैसे ये गन हीट होती है तो उसके लिए ये फैन उनको ठंडा रखते हैं। इसमें 3 बटन है, एक स्टार्ट का है, एक स्ट्रेंथ का है और एक इंटेंसिटी का है। इसमें आप दोनों स्ट्रेंथ के, ये 2 बटन स्ट्रेंथ के हैं और ये एक स्टार्ट का है। अभी हम आपको स्टार्ट करके बताते हैं कि कैसे ये वर्क करती है। ये देखिए, ये इसके फैन ऑन हो गए हैं। ये देखिए, ये इंटेंसिटी 1 है, 2, 3, 4, 5, 6। इसकी जो इंटेंसिटी है वो 6 तक है। 6 लेवल तक इसकी इंटेंसिटी है। आप इसे अपने अकॉर्डिंग इसे बढ़ा और कम भी सकते हो, मतलब कम कर सकते हो, बढ़ा भी सकते हो, जैसे आपको कंफर्टेबल लगे। तो अभी हम देखते हैं कि मैं एक अटैचमेंट लगा के देखती हूँ कि ये कैसे चलती है। ये देखिए, इसको आपने ऐसे पुश करना है। अभी मैं एक मतलब नंबर 1 इंटेंसिटी पे इसको चला के आपको बताऊंगी। ये देखिए, अभी मैं इसकी इंटेंसिटी बढ़ाऊंगी। देखिए, ये मैंने 5 पे रखी है। आप कम ज़्यादा इसको रख सकते हो। इसकी अलग अलग डिफरेंट अटैचमेंट्स हैं। आप कोई भी अपने अकॉर्डिंग इसको लगा के आप यूज़ कर सकते हो। जैसे ब्राउन वाली लगाएंगे हम। इसमें एक रबड़ भी दी गई है। अगर आपकी कोई ये रबड़ लूज़ होती है तो आप इसको चेंज भी कर सकते हो। और ये 750 प्लस वाली है। तो इसको ऑर्डर करने के लिए आप हमें कॉल भी कर सकते हो। विज़न बॉडी केयर प्राइवेट लिमिटेड, लुधियाना, पंजाब। इसको कॉल करने के लिए आप हमारा नंबर है जो हमारा व्हाट्सएप नंबर भी है, और उस पर आप ऑर्डर भी कर सकते हो। आप हमें मेल भी कर सकते हो। 7973731249 ये हमारा कॉन्टैक्ट नंबर, व्हाट्सएप नंबर है। आप इस नंबर पे हमें कांटेक्ट करके हमें ऑर्डर भी कर सकते हैं। अगर आपको इसके रिगार्डिंग कोई भी जानकारी चाहिए तो आप उसके लिए हमें कॉल भी कर सकते हैं, मैसेज भी कर सकते हैं, व्हाट्सएप भी कर सकते हैं। थैंक यू।